बीच किनारे पहुँचते ही मुझे दिखा एक और मम्मी का मगरमच्छ। भाई साहब, इन्हें तो डर ही नहीं लग रहा था। ये बंदा बार-बार आगे की तरफ जा रहा था और लहरों के साथ एन्जॉय करते हुए पीछे की तरफ आ रहा था। बट मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था क्योंकि लहरें बहुत ज़्यादा तेज़ हो रखी है। अभी रात के 10 बज रहे हैं और मैं रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना चाहती। पता चला मैं ही कहाँ से कहाँ पहुँच गई। बट इसे देखकर थोड़ा डर तो ख़त्म हो गया था, बट मैं रिस्क नहीं ली। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।